अगर एक पॉलिटिक्स का नतीजा नहीं होता तो प्रधानमंत्री जी लक्षद्वीप में जा सकते एक सीट का हिसाब करने के लिए लक्षद्वीप में जा सकते लेकिन अब तक डेढ़ साल हो गया प्रधानमंत्री मणिपुर नहीं जा सकते राहुल गांधी मणिपुर पहुंच गए हाँ और भी विपक्ष के नेता मणिपुर पहुंच गए वहां के लोगों से बातचीत जाकर करते हैं वहां की वेदना समझ लेते हैं लेकिन हमारे देश के प्रधानमंत्री लक्षद्वीप जाकर बैठते हैं समुद्र तट पर हाँ और वहां बैठकर मालदीव के साथ झगड़ा करते हैं लेकिन मणिपुर में जो चाइना के लोग घुस गए उनसे पंगा लेने की हिम्मत बीजेपी और आरएसएस में नहीं है तो राहुल गांधी जी ने गलत क्या बोला है राजनीति तो है ना कौन सी राजनीति है ये राजनीति देश हित की नहीं है राष्ट्र हित की नहीं है ये राजनीति सिर्फ भारतीय जनता पार्टी की चुनाव की राजनीति है बगा मंदिर हा विषय जब फडणवीस लक्ष्य करना वाटत महाराष्ट्र शिवसेने का तो माला असत फसल तीस पस्तीस वर्षा राम मंदिर लढ्याचा इतिहास समजून घ्यावा फडणवीस यांनी आधी स्वतःची खुर्ची सांभाळावी ज्या पद्धतीनं त्यांना अपमानित करून अर्धवट उपमुख्यमंत्री केलेला आहे ना त्याच्या ते त्यांनी पाहावं मी जे म्हणतो या महाराष्ट्रामध्ये एक फुल दोन डाऊटफुल यांचं सरकार सुरू आहे बरं का आणि हे जे एक फुल आहेत ते सुद्धा राहणार नाही आणि दोन डाउटफुल उपमुख्यमंत्री आहेत आता देवेंद्र फडणवीस हे मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री सुद्धा पूर्ण नाही आहेत त्या सुद्धा वाटेकरी आहेत त्यांनी त्याच्यावर बोलावं राम मंदिराच्या संदर्भात शिवसेनेचं योगदान काय आहे या जगातला प्रत्येक हिंदू जाणतो तेव्हा देवेंद्र फडणवीस नव्हते गोधडीमध्ये होते, होते सगळे गोधडीमध्ये रांगत होते काय काय सांगतायत ते राम मंदिरावर आणि तुम्ही काय प्रश्न विचारता राम मंदिरावर आम्हाला त्यांना विचारा प्रश्न तुम्ही कुठे होतात म्हणून दरपोक पळून गेले हे लोक मैदान सोडून पळून जाणाऱ्या लोकांनी अयोध्येच्या मैदानातून पळून जाणाऱ्या लोकांनी या पळपुट्याने शिवसेनेच्या राम मंदिरातील योगदानावरती प्रश्न विचारावे ही संघ नीती आहे स्वतःची नामर्दानगी लपवायची आणि दुसऱ्याच्या शौर्यावरती बोट दाखवायचं बरे का हा हा रामाचा अपमान करतायत ते मी बघा हे जे आहे कोणते तरुण होते काय होते हे मला माहिती आहे आमच्याकडे माहिती सगळी आहे राम मंदिर ओढून द्यायची धमकी देणारे विश्व हिंदू परिषदेचे कार्यकर्ते होते त्याने मुसल मुसलमान नावं घेतली होती आणि राम मंदिर ओढून घ्यायची धमकी देत होती या देशामध्ये दे। लोकसभा लो निवडणुकीआधी अशा प्रकारे धार्मिक तेढ निर्माण करून बरं का अशा प्रकारे धार्मिक तेढ निर्माण करून निवडणुका जिंकायच्या किंवा निवडणुकांना सामोरं जायचं हे भारतीय जनता पक्षाचं षडयंत्र आहे ठाकरे कुटुंबाच्या सुरक्षेची जबाबदारी ही सरकार। केंद्र सरकारची आहे महाराष्ट्रामध्ये जे डाऊटफुल सरकार आहे त्यांची नाही ते सुडानं पेटलेलं सरकार आहे ही जबाबदारी केंद्र सरकारची आहे ज्या पद्धतीनं ठाकरे कुटुंबाचं संरक्षण शिवसेना नेत्यांचं संरक्षण काढून घेतलेलं आहे त्याच्यामुळे ही सगळी जबाबदारी उद्या भविष्यात काय घडलं तर ही या केंद्राची आणि महाराष्ट्राच्या गृह खात्याची कांड हो सकता है है जानकारी मिली है, तो उसके ऊपर एक्शन लिजिये ना हम क्यों सवाल पूछ रे हमने बार बार का है जिस तरह से ठाकरे परिवार की सुरक्षा में कमी की है कोणसी डरने वाले नहीं है शिवसेना और शिवसैनिक ठाकरे परिवार की सुरक्षा के लिए हमेशा तयार आहे एक लक्षात घ्या की उद्या मी काली सांगितलं उद्या चार वाजता वरळी डोम येथे माननीय उद्धव ठाकरे आणि काही कायदे पंडित यांची महापत्रकार परिषद आहे त्याच्यामध्ये तुमच्या सगळ्या प्रश्नांना उत्तर मिळते आणि देशभरातल्या पत्रकारांना मग इलेक्ट्रॉनिक मीडिया असेल किंवा प्रिंट मीडिया असेल त्यांना आम्ही उद्या आमंत्रित केलेलं त्यांच्या समोर हा जो निकाल राहुल नार्वेकरांनी दिलेला आहे त्या संदर्भात खुली चर्चा होईल आमच्यामध्ये हिंमत आहे खुली चर्चा करण्याची आणि आपण सगळ्यांनी तिकडे यावं देखि कल चार बजे वरळी मे जो मुंबई का सबसे बडा एक सभागृह है हॉल है व्हा हमने एक ओपन प्रेस कॉन्फरन्स ओपन वो जनता के लिए भी खुली है और देश के सभी पत्रकार चाहे हमारे विरोधी हो चाहे और कोई हो सबके लिए खुला है आप आइए और हमारी बात सुनिए कि जिस तरह से ये न्याय की धज्जिया उड़ाई है ये लोगों ने जिस तरह से एमएलए डिस्कालिफिकेशन के जो पिटिशन है उस बारे में संविधान की धज्जिया उड़ाई है सरकार ने और केंद्र सरकार ने भी उस बारे में हम जनता के साथ डायलॉग करना चाहते हैं और पत्रकारों के साथ डायलॉग करना चाहते हैं नहीं मैं कुछ नहीं कहूंगा देखिए अब पाकिस्तान के साथ लड़ाई का मुद्दा खत्म हो गया है तो चुनाव से पहले ये हमारी भाजपा की सरकार मालदीव के साथ झगड़ा करना चाहती है मालदीव के साथ जिसके पास खुद की आर्मी नहीं है पुलिस फोर्स नहीं है उनके साथ भारतीय जनता पार्टी देश को दिखा रहे हैं कि हम मालदीव के साथ झगड़ा कर रहे हैं मालदीव के साथ युद्ध करे जिस देश को आर्मी नहीं है उनके साथ संघर्ष करेंगे और यहां चुनाव में वोट मांगेंगे अरे मालदीव में चाइना घुस गया है और म्यांमार और चाइना के पूरे उग्रवादी मणिपुर में घुस गए हैं आप उनको पहले बाहर निकालिए क्या देखना उसमें <coughs> राम मंदिर में राम मंदिर की नौकरेशन में अगर अगर जाना चाहते हैं तो जाना चाहिए निमंत्रण है राम राम थोड़ी भारतीय जनता पार्टी की प्राइवेट प्रॉपर्टी है राम सभी के है ना सबको जाना चाहिए जिनको जिनको बुलाया है उसने भी जाना चाहिए और जिनको नहीं बुलाया है वो लोगों ने भी जाना चाहिए ये कौन बीजेपी का, का कार्यालय बनाया क्या अयोध्या में ये बीजेपी कार्यालय है कि हमारे पार्टी के ऑफिस में किसने आना चाहिए नहीं आना चाहिए ये राम मंदिर है ये सबका है राम और सबको जाना चाहिए भाजपा का नारा का होता था क्या मंदिर वही बनाऊंगे बनाएंगे जाकर देखिए मंदिर वहां बन गया है का नहीं बन गया है जिस जगह पर मंदिर बनाने की बात चल रही थी वहां मंदिर नहीं बना है वहां से चार किलोमीटर दूर मंदिर बना है वो तो कोई भी बना सकता था लेकिन हम उस उसमें भेद नहीं करना चाहते जहां हम मंदिर बनाने की बात कर रहे थे वहां मंदिर नहीं बना है वो डिस्प्यूटेड प्लेस आज भी वैसे ही है मंदिर बना है वहां से तीन किलोमीटर दूर ये सबको मालूम है लेकिन हम उसके ऊपर बात नहीं करेंगे उसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी ने बात करनी चाहिए न्याय यात्रा में हम सब जुड़ जाएंगे ये ये भारतीय जनता पार्टी को क्या करना है आपने अडवाणी साहब को बुलाया क्या अयोध्या में हमने पूछा प्रियंका जी कांग्रेस पार्टी की एक प्रमुख नेता है मुझे लगता है यात्रा बहुत लंबी है बड़ी है हम सब लोग किसना किसी मोड़ पर उस यात्रा में शामिल